नमस्कार। टीबी, तपेदिक यानी क्षय रोग, इसका उन्मूलन करना है हमें 2025 तक, यानी 2025 तक देश को टीबी मुक्त करना है। और ये लक्ष्य है भारत सरकार का। आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में ये संकल्प लिया है विश्व समुदाय के सामने कि हम अपने देश को 2025 तक टीबी मुक्त करके दिखाएंगे। मैं हूं डॉक्टर अनिल सागर वशिष्ठ और आप देखना शुरू कर चुके हैं एमएचएमसी हेल्थ अड्डा। जैसा कि आपको पता है कि एमएचएमसी हेल्थ अड्डा में हम लोग टीबी जागरूकता की एक श्रृंखला प्रारंभ किए हुए हैं और ये टीबी जागरूकता की ये श्रृंखला उन सभी एनटीईपी के कार्यकर्ताओं को समर्पित है जो अथक परिश्रम करके टीबी मुक्त भारत 2025 के सपने को साकार करने में लगे हुए हैं। वो सभी स्वास्थ्यकर्मी, वो सभी डॉक्टर, वो कर्मचारी जो दिन रात एक कर रहे हैं। इसमें आम जनमानस का सहयोग अगर उनको मिलता है तो निश्चित रूप से ये लक्ष्य प्राप्त करने में आसानी होगी। आम जनमानस अगर जागरूक होता है टीबी के बारे में तो बहुत अच्छा रहता है। इस विषय में हमने आम जनमानस की जागरूकता के लिए वो विषय लिए हैं जो आम जनता को टीबी के बारे में बहुत सारी ऐसी जानकारियां देंगे जो उन्हें नहीं थी। टीबी का उन्मूलन हो सकता है टीबी का इलाज करके, टीबी के रोगियों को खोज के उनका इलाज करके, लेकिन एक तरीका यह भी है कि टीबी को फैलने से रोका जाए तो भी टीबी का उन्मूलन होने में सहायता मिलेगी। और टीबी को फैलने से रोकने में जो सबसे बड़ी भूमिका आती है वो आम जनता की आती है। हमारी, आपकी, सबकी जिम्मेदारी होती है, आम जनमानस की भी जिम्मेदारी होती है। तो आज हमने ये विषय लिया है कि टीबी को फैलने से कैसे रोका जाए। तो पहले समझना होगा कि टीबी फैलती कैसे है और इसको कैसे रोका जा सकता है। तो आज जो डॉक्टर साहब आपके सामने ये सूचना लेकर आ रही हैं वो एमबीबीएस हैं। उन्होंने एसएन मेडिकल कॉलेज से एमबीबीएस किया है और इस वर्ष से वो एमडी कर रही हैं यहीं एसएन मेडिकल कॉलेज से। और एक बात और, ये एमएचएमसी की को डायरेक्टर यानी को ओनर हैं और ये आपको आज बताएंगी कि टीबी कैसे फैलती है और टीबी को फैलने से कैसे रोका जाए। तो डॉक्टर साहब का नाम है डॉक्टर आंचल द्विवेदी। तो आइए इनका स्वागत करते हैं। आइए डॉक्टर आंचल द्विवेदी। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर आंचल द्विवेदी और एमएचएमसी हेल्थ अड्डा में आज की चर्चा का विषय है कि हम आम नागरिक टीबी मुक्त भारत 2025 के संकल्प को, जो कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने हम सबके भरोसे विश्व समुदाय के सामने लिया था, इसे एकजुट होकर कैसे प्राप्त करें। इसके कुछ अहम बिंदु हैं जो हमें समझने चाहिए कि टीबी का रोग फैलता कैसे है। टीबी का रोग फैलता है फेफड़े की टीबी के रोगी के खांसने या छींकने द्वारा, या फिर पुरानी खांसी जो कि 2 हफ्ते से ज्यादा खांसी होती है। अब ऐसे लोगों में टीबी होने के चांसेस 15 से 20% होते हैं। अगर 100 लोगों की हम जांच कराएं तो 8 से 10 लोग उसमें ऐसे होंगे जो कि स्पुटम पॉजिटिव होंगे। इसका मतलब यह है कि उनके बलगम में टीबी का बैक्टीरिया पाया जाएगा और 7 से 8 लोग ऐसे होंगे जो स्पुटम नेगेटिव होंगे। मतलब कि उनके बलगम में बैक्टीरिया तो नहीं है पर एक्सरे या अन्य जांचों से वो टीबी से ग्रसित है कि नहीं उसकी पुष्टि हो सकती है। तो अहम बिंदु ये है कि टीबी का रोग फैलाने में जो फेफड़े की टीबी के मरीज हैं, वो जो कंफर्म रोगी हैं या फिर जो पुरानी खांसी वाले रोगी हैं, उनका अहम योगदान है। अब हम यह देखते हैं कि ये रोग फैलता कैसे है। जब भी कोई व्यक्ति खांसता है या छींकता है तो उसके थूक के छोटे छोटे कण इस वातावरण में फैल जाते हैं। अब अगर ये व्यक्ति स्वस्थ है तो कोई असर नहीं पड़ता, पर मान लीजिए कि जिस व्यक्ति ने खांसा या छींका है वो टीबी के रोग से ग्रसित है तो उसके थूक के कणों में टीबी का बैक्टीरिया जो मौजूद है वो इस वातावरण में फैल जाएगा। अब जब हम में से कोई स्वस्थ व्यक्ति इस वातावरण में जब सांस लेता है तो यह बैक्टीरिया हमारे सांस के थ्रू हमारे लंग्स या फेफड़े में प्रवेश कर जाएगा और हमें टीबी से ग्रसित होने की संभावनाएं बहुत अधिक बढ़ जाती हैं। तो अब हम जानेंगे कि हमें इसके रोकथाम और उसके बचाव के लिए क्या करना चाहिए। तो हमारा पहला इनिशिएटिव होना चाहिए अवेयरनेस यानी जागरूकता।
हमारे आसपास, मोहल्ले और समाज में हमें जो भी पुराने खांसी के व्यक्ति मिल रहे हैं, हमें उन्हें जागरूक करना चाहिए कि वो किसी भी सरकारी या गैर सरकारी पर टीबी के जो विशेष योग्य वाले सेंटर हैं, जो केंद्र है जो जांच और इलाज करते हैं, वहां जाके अपने बलगम की जांच कराएं। तब तक उन्हें क्या करना चाहिए कि अपने मुंह पे कपड़ा बांध के या फिर रखें, या फिर फेस मास्क का प्रयोग करें छींकते या खांसते वक्त, जिससे इसका फैलाव ना हो, जब तक उनकी पुष्टि नहीं हो जाती कि वो टीबी से ग्रसित हैं कि नहीं ग्रसित हैं। मान लीजिए कि ये व्यक्ति टीबी से ग्रसित पाए जाते हैं अपनी जांच में, तो उनको ये प्रोटोकॉल मुंह पे कपड़ा रख के या फेस मास्क का प्रयोग करके खांसने या छींकने की चीज उनके इलाज शुरू होने से लेके 6 सप्ताह तक फॉलो करना चाहिए। इसका ये रीजन है कि जो 6 सप्ताह होते हैं, इसमें हमारा जब तक टीबी का इलाज चल रहा होता है, तो इससे ये तो जरूरी नहीं कि वो रोग मुक्त हो जाए, पर उनकी रोग फैलाने की जो क्षमता है वो काफी हद तक कम हो जाती है। अब तक आप ये तो समझ चुके होंगे कि जो फेफड़े की जो टीबी होती है, वही रोगी इसका अहम कारण है फैलाने का। तो फेस मास्क या फिर मुंह पे जो कपड़ा रखने का जो प्रयोग है, वो उनका जो इलाज शुरू हो रहा है वहां से लेके 6 हफ्ते तक पूरा उनको फॉलो करना चाहिए, क्योंकि इन 6 हफ्तों में जो दवाइयां होती हैं हमारी, वो जो हमारे फेफड़े में जो टीबी का बैक्टीरिया होता है उसकी संख्या को कम कर रही होती हैं। तो हम रोग मुक्त तो नहीं हो सकते हैं 6 हफ्ते तक पूरी तरीके से, पर वो बैक्टीरिया इतने कम हो जाते हैं कि उसका रोकथाम हम कर सकते हैं कि वो फैलाए ना आगे तक। ठीक है, अभी तक मैंने आपको बताया कफ का प्रोटोकॉल। अब मैं आपको बताऊंगी जो स्प्यूटम होता है, यानी जो बलगम है, उसके डिस्पोजल का प्रोटोकॉल है। जो टीबी से ग्रसित मरीज हैं, जो कंफर्म्ड है, या फिर जो पुरानी खांसी वाले भी हैं, उनको इधर उधर बलगम थूकना रोक देना चाहिए, क्योंकि हम जब बलगम थूकते हैं तो जो हमारा थूक होता है उसमें जो बैक्टीरिया होता है वो वातावरण में फैल जाता है। हम इंसान और जानवर, उन दोनों को वो प्रभावित कर सकता है। तो बलगम का डिस्पोजल कैसे करना है? हम अपने घर पे एक मिट्टी का या राख का बर्तन रख सकते हैं, उसमें हम अपना बलगम थूक दें और उसे ढककर रखें, और 24 से 36 घंटे बाद उसे किसी खुली जगह में ले जाकर कोई ज्वलनशील पदार्थ डालकर उसको जला दें। ऐसा करने से इसकी रोकथाम रुकेगी और हम और आप सब लोग टीबी से ग्रसित नहीं होंगे और इसका बचाव रहेगा। तो दोस्तों, आपने आज सुना डॉक्टर आंचल द्विवेदी को, जिन्होंने आपको बताया कि टीबी को फैलने से कैसे रोका जाए। उन्होंने साफ तौर पर बताया कि जो फेफड़े के रोगी होते हैं वही रोग को फैलाने के जिम्मेदार हैं, क्योंकि वो खांसते हैं और खांसने में थूक के कण निकलते हैं और उन थूक के कणों में टीबी के कीटाणु होते हैं। उन्होंने एक चीज और बहुत अच्छी बताई आपको कि अगर हम 100 मरीजों की जांच करें तो उसमें फेफड़ों के टीबी के मरीज, यानी ऐसे मरीजों की जांच करें जिनको कि पुरानी खांसी है, 2 हफ्ते से ज्यादा की खांसी है, और उनकी हम बलगम की जांच करें तो उसमें से 15 से 20 मरीज फेफड़ों की टीबी के निकल आते हैं। तो जो संभावित मरीज हैं वो भी अगर अपने मुंह पर कपड़ा रखते हैं और खांसते छींकते वक्त जो है मास्क का प्रयोग करते हैं, तो वातावरण में कीटाणु कम आएगा, तो निश्चित रूप से दूसरे स्वस्थ व्यक्ति को वो नहीं लगेगा। तो ये बहुत आवश्यक जानकारी आपको मिली। यहां तक कि बलगम के डिस्पोजल के बारे में भी डॉक्टर आंचल ने आपको बताया कि कैसे करना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर आंचल। और डॉक्टर आंचल आगे भी आती रहेंगी, क्योंकि एमएचएमसी हेल्थ अड्डा या एमएचएमसी, इनकी खुद की ये को ओनर हैं, तो ये एमबीबीएस हैं, एमडी कर रही हैं, व्यस्त रहती हैं, लेकिन बीच बीच में समय लेकर के कुछ ऐसे विषय आपके सामने लाती रहेंगी जिससे कि आपका ज्ञान बढ़े, आप जागरूक हों बहुत सारी पहलुओं से। तो दोस्तों, ये जो श्रृंखला हम चला रहे हैं, इसमें हमारा आपसे एक निवेदन है कि अगर आपको कोई हमारी तरफ से कमी नजर आती है तो आप अपने कमेंट अवश्य करिए, हमारे चैनल को लाइक करिए, हमारे एपिसोड के बारे में अपनी राय दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे कि हमारा उत्साह बढ़े। धन्यवाद, नमस्कार।